नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका व्हील्स ऑफ मील्स फूड ट्रक चैनल में। तो ये दोस्तों आप देख सकते हैं, एक आप लोगों ने सुपर रेस बनाया है जिसकी आज डिलीवरी है। और इसके अंदर एक साइड आप देख रहे हैं, ये किचन साइड है, दूसरा साइड सर्विंग विंडो है, सर्विंग साइड है। और ये बना है VNG शेफ्स के लिए जो एंटरप्रेन्योर्स हैं। और द नेम ऑफ दिस ट्रक इज सैंडविच। ये आप देख सकते हैं, बाहर बहुत खूबसूरत इसकी ब्रांडिंग की गई है, खूबसूरत इसमें फिलामेंट बल्ब्स डाले गए हैं और अंदर इसके केबिन के अंदर LED लाइट्स हैं। आपको एग्जॉस्ट फैंस दिखाई दे रहे होंगे LPG किचन की साइड, जिसमें 2 बर्नर्स, 2 डीप फ्रायर्स, एक हॉट प्लेट और एक सिंक है। वाटर स्टोरेज टैंक 175 लीटर्स का इसमें अवेलेबल है। इसमें 1 किलोवाट का इन्वर्टर लगाया गया है। ये सैंडविच आपको पुणे के अंदर कई जगह दिखाई देगा, क्योंकि ये इसके एंटरप्रेन्योर्स इसको अलग अलग जगह में मूव करके इसको आगे बढ़ाएंगे। ये सर्विंग साइड है, जहाँ पर आपको एक सर्विंग टेबल दिख रहा है जिसके अंदर स्टोरेजेस हैं। तो गाइज़, ये किसी के लिए यूज़फुल वीडियो हो तो प्लीज़ आप इसको आगे शेयर करें। और ऐसे ही ट्रक्स बनवाने के लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं एनी टाइम। थैंक यू सो मच।